मात्र एक फोन के डिस्प्ले रिपेयरिंग के लिए घर से 15 किलोमीटर दूर आप मन गए है कि नहीं ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं जरूर आ रहे हैं। तो आज सुबह टाइम रेडी होकर आसमानी भाई साथ निकलता पौड़ी के लिए, काहे कि जो फोन मालिक रही उसका डिमांड रही फोन ला सिर्फ पौड़ी में ही बनवाना है। फिर का घर से बाइक लेके निकलता और अपन गाँव के एक छोटे से नदिया ला पार करता और अमली भानों से होते हुए ताना खार के जंगल ला पार करके पहुंचता मेन रोड। और यहाँ से पौड़ी है लगभग 10 से 15 किलोमीटर ही दूर। मात्र एक छोटे से सफर और इंतजार की घड़ी खत्म। यहाँ पहुंच के फोन ला रिपेयरिंग के लिए देता और वहाँ से निकलता बांगो की, काहे कि फोन के रिपेयरिंग हुए में आधा से 1 घंटा तो लगने वाला है। वैसे बांगो में आज एक अलग ही मूवमेंट देखे ले मिला, काहे कि हर वेकेशन यहाँ पानी कम रहता है, लेकिन इस वेकेशन यहाँ पानी बहुत ज्यादा है। खैर यहाँ आए के बाद थोड़ा सा घूमथन और फोटो शूट करता और फोन ला लेके सीधा पहुंचता कटघोरा और यहाँ से नाश्ता करे के बाद बाइक में पेट्रोल डलाथन और निकलथन घर की ओर।